हाय गाइस, जय हिंद, नमस्कार। खुश रहो, मस्त टन टनाटन मलाई मार के, ठीक है। खुश रहना है, मस्त रहना है। तो ये मेरा बॉक्सर है, पग मेल है। और कभी कभी ले लेता हूँ इसको वीडियो बनाते टाइम, तो इसको भी अच्छा लगता होगा शायद। वो वहाँ से देख रहा था मुझे जब मैं वीडियो बना रहा था, मैं बोला आजा तेरे को भी दिखा दूंगा। तो आज जर्मन शेफर्ड की फीमेल आई है। बहुत से लोग मुझे बोल रहे थे कि सर मुझे जर्मन शेफर्ड की फीमेल चाहिए, जर्मन शेफर्ड की फीमेल चाहिए। तो आज वीडियो पूरा देख लेना। जो जर्मन शेफर्ड के लवर है उनके लिए बढ़िया ऑफर है, कम से कम रेट में है, ठीक है। और वीडियो स्टार्ट होने से बोलना चाहता हूँ पहले कि मेरा चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लेना अगर आपको अच्छा लगे तो, ठीक है। अच्छा लगे तो ही कर लेना, ज़बरदस्ती नहीं है। और वीडियो अच्छा लगे तो अच्छे अच्छे कमेंट देना, लाइक ज़रूर दे दिया करो, ठीक है। अच्छे कमेंट देते हो तो मुझे भी अच्छा लगता है। तो मैं डिटेल पूरी बता देता हूँ। ऑनर का नाम है विनायक भाई, ऑनर का नाम है विनायक भाई। एड्रेस है महाराष्ट्र मुंबई ठाणे, ठीक है। एड्रेस है महाराष्ट्र मुंबई ठाणे। ब्रीड है जर्मन शेपर्ड की फीमेल पपी, ठीक है। ब्रीड है जर्मन शेपर्ड की फीमेल पपी। इसकी एज है 36 डेज, ठीक है। 36 दिन के हो गए हैं आज। पपीज अच्छे हैं, आगे मैं वीडियोस और फोटो डालूंगा। बेहतरीन बच्चे हैं। कम से कम रेट रखे हैं भाई ने। उन्होंने रेट भी मुझे ही पूछे थे क्या रेट रखना चाहिए, मैं बोला ठीक है ये रेट रख दो आप। तो बढ़िया रेट है, क्वालिटी भी अच्छे है। कलर इसका ब्लैक और टेन है, ठीक है। रेड कलर नहीं है, ब्लैक और टेन का कलर है। पपी हैवी बोन के अच्छे पपीज है। जो भी पैसे वैसे की बात है उनसे ही कर लेना आपने, पैसे की बात उनसे ही कर लेना, ठीक है। पैसे की बात मैं अपने वीडियोस में बिल्कुल नहीं बताता हूँ। ऑनर वो है, जो भी है उनका देना लेना जो भी है वो ही बताएंगे आपको। उन्होंने मुझे रेट पूछा था कि सर क्या रेट रखना चाहिए, मैंने बोला ये रेट रख दो आप, तो जिसको भी पसंद है वो ले लेगा, ठीक है। जो भी है डिलीवरी के चक्कर में बिल्कुल नहीं पड़ना कि आपको पपी अगर पसंद है क्या करा है? इसका मुंह खा गया। अगर आपको पपी पसंद है जो भी है तो आप डायरेक्टली उनसे ही बात कर लेना। उनका कांटेक्ट नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा विनायक भाई का, ठीक है। और पपी अच्छे है मेरे हिसाब से कम रेट में। इसको ले ले बेटा, इसके मुंह से निकलना है, इसने कुछ खाया है। तो और भी कोई बात होती है तो मुझे पूछ लेना, डॉग से रिलेटिव जो भी है। अच्छे अच्छे मैं वीडियो लाता हूँ, अच्छे अच्छे बातें बताता हूँ। और मेरा चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लेना अगर आपको अच्छा लगे तो, नहीं लगे तो कोई बात नहीं है। तो चलिए गाइस, कल कोई फिर नए एपिसोड में आपसे मिलूंगा। तब तक के लिए आप लोग खुश रहो, मस्त रहो और तंदुरुस्त रहो। इसी के साथ ये एपिसोड ख़त्म करते हैं। देखते रहिए आपका अपना फेवरेट चैनल शिव गणेश डॉग हाउस। जय हिंद, नमस्कार। डर गया।
विमल आहे ना एक? भेटणे दे